डैडी ड्रोन से हमारा ये गरुड़ा ड्रोन आ चुके हैं। प्रैक्टिकली इसके रिपेयर के लिए मैं भैया था आज से 1 महीना पहले। आज 1 महीना कंप्लीट हो गया है। आज ये अभी आया है एंड जस्ट आई एम गोइंग टू ओपन दिस पैकेट। ये काम में हमको थोड़ा सा मदद कर रहा है हमारा ग्रैंड डॉटर। हेलो। It will take time few minutes. Actually I am in tension, you know. ये पहली बार जब आया था तब ये खराब था। उसके बाद अगेन सेकेंड टाइम आई सेंड इट। अरे यार! दोबारा ये रिपेयर होके आ चुके हैं। अभी देखते हैं। पहले इसका एक पंखा गायब हो गया था, पता नहीं चल ही नहीं रहा था। जस्ट हम ओपन कर रहा है इसको, बस अभी फाइनल। ये इसके अंदर में हमारा ये जो है आरसी रिमोट कंट्रोल है। ये हमारा डब्बा के अंदर में बैटरी 2 है और ये हमारा इनसाइड में बैटरी भी है रखा है। नथिंग इज देयर। अभी मैं इसको खुल रहा हूँ। सेंटर पर लाइट जल रहा है। After receiving the materials, I checked it and मैं इसको उड़ान घर के अंदर में नहीं करना चाहता हूँ, बाहर जाके करूँगा। लेकिन अभी इसका ब्लेड दुनियादारी सब ठीक हो गया। थैंक यू।